नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल मेडिसिन नॉलेज में। दोस्तों, अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब और लाइक ज़रूर कर दें। दोस्तों, इस समय के बदलते मौसम में हमें बहुत सारे फंगल इन्फेक्शन होने का खतरा लगा रहता है। दोस्तों, जब हम मौसम गर्मी से सर्दियों में बदलता है तो हमें बहुत सारी कॉमन सी प्रॉब्लम्स आती हैं, जैसे सर्दी, जुखाम, खांसी, बुखार। तो दोस्तों, अगर हमें इन्हीं प्रॉब्लमों में से, जैसे कि जो मैंने ऊपर बताई है, अगर इन्हीं में से किसी की सर्दी, खांसी, जुखाम होती है तो हमें बहुत सारी परेशानियों का सामना करना पड़ता है। तो इसलिए दोस्तों, आज हम एक ऐसी दवा के बारे में जानकारी लेकर आए हैं जो कि हमें खांसी से निजात दिलाएगी। तो दोस्तों, चलिए जानते हैं उस दवा का क्या नाम है तथा उससे क्या क्या साइड इफ़ेक्ट है और किसको कितना कितना डोज में प्रयोग करना चाहिए। तो उस दवा का नाम है पेरिटोन एसपी। दोस्तों, यह एक कफ की सिरप होती है, यानी खांसी की सिरप होती है, जो कि बहुत ही पेटेंट दवा मानी जाती है। तो दोस्तों, आइए जानते हैं इस दवा में आगे बहुत सारी जानकारी। तो हम जानेंगे इस सिरप को किन लोगों को प्रयोग करना चाहिए, यानी कौन सी प्रॉब्लम हो तो हमें सिरप का प्रयोग करना चाहिए। अगर दोस्तों आपको कई दिनों से खांसी की प्रॉब्लम है, और चाहे खांसी सूखी हो या फिर बलगम वाली, वे लोग इस दवा का प्रयोग कर सकते हैं। दोस्तों, यह खांसी के लिए बहुत ही पेटेंट दवा मानी जाती है, जो कि हमारे गले में खराश और जो खांसी की प्रॉब्लम होती है उससे हमें बहुत जल्द निजात दिलाती है। तो आइए दोस्तों, अब हम बात कर लेते हैं इसके कंपोनेंट से, यानी किस किस कंपोनेंट्स को मिलाकर यह दवा तैयार की गई है उसके बारे में हम जान लेते हैं। दोस्तों, इस दवा में जो कंपोनेंट मौजूद हैं वह है क्लोरोफेनेरामाइन मालेट, जो कि 4 mg में है। उसके बाद दूसरा जो कंपोनेंट है वह है डेक्स्ट्रोमेथोफन हाइड्रोब्रोमाइड, जो कि 10 mg में मौजूद होता है। तो दोस्तों, जो क्लोरोफेनेरामाइन मालेट होता है वह एक एंटी एलर्जिक है, जो कि एलर्जी से जुड़ी जो खांसी होती है उसको कम करने में मदद करता है। तो दोस्तों, यह तो थे इसके कंपोनेंट। अब हम जान लेते हैं इसके डोज के बारे में, मतलब हमें कितने मात्रा में इस दवा का प्रयोग करना चाहिए। तो दोस्तों, अगर आप एडल्ट हैं तो इस दवा को 10 ml दिन में 2 से 3 बार देना चाहिए। तो उसके बाद आप किसी बच्चे को दे रहे हैं तो 5 ml दिन में 2 से 3 बार देना चाहिए। इस दवा के इस्तेमाल के कम से कम 30 मिनट तक हमें पानी नहीं पीना चाहिए, जिस वजह से यह दवा हमारे गले में अच्छी तरह से काम कर पाए। तो दोस्तों, एक बात और जान लेते हैं, अगर आप खांसी के साथ साथ आपकी नाक में पानी या फिर आँखों से जो पानी आता है वो सब हो आ रहा है, तो इस दवा के साथ आप एक एंटीबायोटिक दवा दिन में 1 बार ले सकते हैं, जिसके कारण इन सब प्रॉब्लम से छुटकारा आपको मिल जाएगा। जो दोस्तों आप एंटीबायोटिक दवा लेंगे उसके डोज जान लेते हैं। दिन में 1 टैबलेट 1 बार भी लेना है, जो एंटीबायोटिक आप दवा खाएंगे। अगर आपको आँखों से पानी या नाक से पानी आ रहा है तो फिर आप अपने किसी डॉक्टर से संपर्क करके इस दवा का प्रयोग कर सकते हैं। तो आइए दोस्तों, अब हम जान लेते हैं इस दवा का प्रयोग किन किन लोगों को नहीं करना चाहिए। दोस्तों, अगर आप किसी प्रकार की एंटी एलर्जिक या एंटीबायोटिक दवा का पहले से प्रयोग कर रहे हैं तो इस दवा का प्रयोग पहले अपने डॉक्टर से संपर्क करके ही करना चाहिए। उसके बाद दोस्तों, अगर आप प्रेग्नेंट लेडी हैं तो इस दवा का प्रयोग हमें डॉक्टर से संपर्क करके ही करना चाहिए। तो दोस्तों, यह था इस दवा का विश्लेषण जो कि मैंने आपको बताया। दोस्तों, यह दवा जो है कि GSK कंपनी द्वारा बनाई जाती है, जो कि बहुत आसानी से किसी भी मेडिकल स्टोर से पर्च के तो ख़रीदी जा सकती है। तो दोस्तों, यह थी कुछ जानकारी पेरिटोन एसपी सिरप के बारे में। तो आशा करता हूँ दोस्तों यह वीडियो आपको पसंद आया होगा। तो प्लीज़ चैनल सब्सक्राइब, लाइक एंड शेयर। थैंक यू।